यह है आपका मोटिमा का बहुत ही हाई क्वालिटी का सोल्डरिंग आयरन। इसमें आपको टेम्परेचर कंट्रोल के साथ ये 5 टिप देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप इनको चेंज करके अपने सोल्डरिंग आयरन को बहुत अलग अलग काम में यूज़ कर सकते हो। तो देख सकते हो कितना अच्छी क्वालिटी का ये सोल्डरिंग आयरन है। यहाँ पर उसका टिप आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा बारीक टिप यहाँ पर दिया गया है। इसमें आप चेंज करके उसको 200 डिग्री से 450 या फिर 500 डिग्री तक सेट कर सकते हो। और ये है 60 वाट का सोल्डरिंग आयरन। अगर फ्रेंड्स आपको ये खरीदना है तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आरा मार्केट से आप इसको परचेस कर सकते हो। उनका एप्लीकेशन भी यहाँ पर मैं दे रहा हूँ, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इसको परचेस करिए। तो कैसा लगा वीडियो जरूर से बताना।